हनी चिली विंग्स इनको यूं पकड़े और दे वेरी टेस्टी सीरियसली। हम KNN के विंग्स इस्तेमाल करते हैं एंड दे आर ह्यूज इन साइज एंड स्किन वाले भी होते हैं एंड दे आर डिलिशियस। ये आप देख सकते हैं विंग का साइज देखें, मेरी बांह जितना है। एक विंग खाने का तरीका ये भी है, इसको आपने यहाँ से पकड़ना है और इसको लहदा लहदा कर, ठीक है, और आपको 2 बाइट्स मिल जाएंगी। हनी चिली विंग्स Nice.